अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो के अंदर हम चिकन पॉक्स के हवाले से बात करेंगे, जिसे काकड़ा लाकड़ा या पंजाबी में आकड़ा लकड़ा भी कहते हैं। दोस्तों, इसके बारे में मुख्तलिफ मिथ पाए जाते हैं। उस हवाले से भी आपको गाइड करने की कोशिश करेंगे किस हद तक इनके अंदर सच्चाई है और किस हद तक इन पे अमल ना किया जाए तो आप अपने आप को जल्दी बेहतर कर सकते हैं। दोस्तों, काकड़ा लाकड़ा एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है जो किसी बीमार इंसान से सेहतमंद इंसान को बआसानी लग सकती है। दोस्तों, इस बीमारी का सामना छोटा बच्चा हो या बड़ी उम्र का फ़र्द हो, कभी ना कभी ज़िंदगी में एक दफ़ा लाजमी करना पड़ता है। और ये बीमारी उन लोगों को ज़्यादा होती है जिनकी क़ुव्वत मदाफ़त कम हो, और ज़्यादातर क़ुव्वत मदाफ़त छोटे बच्चों की और इसके अलावा जो उम्र रसीदा लोग होते हैं उनकी कम होती है। दोस्तों, ये बीमारी एक वायरस से फैलती है जिसका नाम वेरिसीला ज़ोस्टर वायरस है। इसके अंदर अगर अलामात की बात करें तो मरीज़ों में बुखार, जिस्म के ऊपर ख़ारिश, छोटे लाल कलर के दाने बनना, इस तरह की अलामात आती हैं। चंद घंटे गुजरने के बाद ये छोटे दाने ब्लिस्टर्स यानी कि छालों की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, और उससे चंद घंटों के बाद आहिस्ता आहिस्ता ये छाले काले पड़ना शुरू हो जाते हैं, यानी कि ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। बहुत ही रेयर केसेस ऐसे देखने को मिलते हैं जिनके अंदर ये छाले मुंह के अंदर भी बन जाते हैं और जिस्म की दूसरी नाजुक हिस्सों के ऊपर भी बन जाते हैं, और बाज़ दफ़ा ये छाले अल्सरेटिव वाउंड्स के अंदर तब्दील होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी ज़िम्मेदार सेकंड बैक्टीरियल इन्फेक्शन होती है। हवा के अंदर बैक्टीरिया हो सकता है, हमारे जिस्म के ऊपर बैक्टीरिया हो सकता है, जो इन अल्सरेटिव वाउंड्स की वजह बनता है। दोस्तों, जो इस बीमारी के हवाले से गलत मिथ पाई जाती हैं उनमें से चंद, यानी कि जो इस मर्ज़ के अंदर मुब्तला हो जाए उसे काले कपड़े पहनाए जाएं, इसके अलावा इसको गर्म चीज़ें दी जाएं। उसके साथ साथ जो सबसे बुरी मिथ लोगों के अंदर पाई जाती है कि इसको कोई टीका लगवाया जाए ताकि ये खुल के बाहर आ जाए। दोस्तों, ये तीनों चीज़ें गलत हैं। इन तीनों चीज़ों का इंसानी बीमारी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। इसमें मरीज़ों को सिम्प्टोमेटिकली ट्रीट किया जाता है, यानी कि मरीज़ को बुखार कम करने के लिए अद्वियात दी जाती हैं। उसके अलावा ख़ारिश को कम करने के लिए अद्वियात दी जाती हैं। इसके खिलाफ हमारा जिस्म कुदरती तौर पर लड़ता है और एक मदाफ़ती निज़ाम बिल्ड चंद घंटों के अंदर कर लेता है, जिसकी वजह से इस बीमारी से हमारी 6 से 7 दिन के अंदर मुकम्मल जान छूट जाती है, और उसके साथ साथ ये बीमारी ज़िंदगी में इंसान को दोबारा लाहक नहीं होती। दोस्तों, अगर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो इसमें बेलाडोना, उसके अलावा रुस्टॉक्स, उसके अलावा सल्फ़र, ये टॉप की 3 रेमेडीज़ हैं जो काकड़ा लाकड़ा के अंदर यानी कि चिकन पॉक्स के अंदर इस्तेमाल करवाई जा सकती हैं, और इससे मरीज़ बहुत जल्द सेहतयाब हो जाता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मज़ीद इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।